हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, राम राम। कैसे हो आप सब दोस्तों? हम आ चुके हैं होंडा साइन एजेंसी सर्विस पे, जो कि देखिए अभी यहाँ पे हम बैठे हुए हैं आकर कस्टमर रूम में, जो कि यहाँ पे आकर लोग वेट करते हैं। अच्छा, हमको सिखा रिया है। और अभी हम लोग का गाड़ी सर्विसिंग होने वाला है, करा के हम लोग निकलेंगे यहाँ से। उसके बाद चलिए आपको दिखाते हैं थोड़ा सा इसका सर्विसिंग रूम। देखिए हमारे भैया वहाँ बैठ के खड़े होकर के देख रहे हैं कुछ। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रहे हलकट हंस। लिए दिखाते हैं आपको अभी हम। ये देख रहे हैं पीछे का व्यू जो भी हुआ है, ये पूरा भाई यहाँ पे गाड़ियाँ लगती हैं। देखिए अभी चलिए आपको सामने से आपको दिखाते हैं पूरी। यार तेरा सुपरस्टार देसी कलाकार